देखो जो बड़े बड़े ट्रक खदानों में इस्तेमाल होते हैं, जब उनके टायर पंक्चर या खराब हो जाते हैं तो उनको कैसे बदला जाता है, चलिए जानते हैं। दोस्तों, खदानों में काम करने वाले इन ट्रकों के हर टायर की ऊंचाई करीब 12 फीट तक होती है, जो किसी भी इंसान से 2 गुने बड़े होते हैं। वहीं इस एक टायर का वजन 5000 किलो से भी ज्यादा होता है, जिसको 4-5 आदमी मिलकर भी उठा नहीं सकते। तो ऐसे में ये टायर खराब हो जाए तो इनको बदलने के लिए सबसे पहले वर्कर टायर के नट बोल्ट खोलते हैं। उसके बाद इस फोर्कलिफ्ट मशीन की मदद से टायर को पकड़कर बाहर निकाला जाता है और फिर इसी तरह नया टायर लगाकर